यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप सभी को हमारी तरफ से गुड मॉर्निंग। तो जी अभी देख सकते हैं आप लोग, हम वर्कआउट के लिए रेडी हो गए हैं और हम अभी जा रहे हैं वर्कआउट करवाने। तो आप लोग ज़रूर वर्कआउट करिए हमारे साथ, और जो भी इसमें स्टेप वगैरह करवाए जाते हैं उसको ज़रूर से ज़रूर करिए। न्यूट्रिशन डाइट लीजिए, हेल्दी डाइट लीजिए, आपका ज़रूर वेट लॉस होगा। और आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। अगर मैं लाइव आने का मुझे ऑप्शन मिलता है तो मैं लाइव आऊँगी। आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे तभी मैं आ सकती हूँ ना, और ये पॉसिबल हो सकता है। मैं लाइव आऊँगी तो जो भी आपके क्वेश्चन आंसर है उसको ज़रूर सॉल्व आउट करूँगी, बताऊँगी कि आपको क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। तो प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करिए ताकि मुझे भी यूट्यूब की तरफ से लाइव ऑप्शन मिल सके और मैं लाइव आ सकूँ। थैंक यू।